कहती थी, इतनी कम तस्वीरें क्यों लेते हो, कल को यादें कहाँ से लोगे। और मैं हंस कर कहता था, जो लोग दिल में रहते हैं उन्हीं गैलरी में महफूज करने की जरूरत नहीं पड़ के। मुझे क्या मालूम था कि दिल भी कभी कभी तफसीलात भूलने लगता है। आज मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि तुम्हारी आवाज याद कर सकूं। तुम हस्ती की सहती गुस्से के तुम्हारी भुने कैसे करती थी तुम, मेरा नाम किस लजे में लेती थी। और हर बार मुझे खौफ महसूस होता है, कहीं वक्त तुम्हारी याद का कोई रंग चरा ना ले। ये कैसा नुकसान था जो दिखाई ना दिया, ये कैसा बिछड़ना था जो सुनाई ना दिया। लोग कहते रहे सब ठीक हो जाएगा, और दिल के अंदर कुछ कभी ठीक न हुआ। तुम्हें याद है घूमना पसंद था, हर दुकान के सामने रुक जाना, बगैर कुछ खरीदे कीमत पूछ लेना। और फिर हंस कर कहना, एक दिन अमीर होकर वापस आएंगे। तो क्या हुआ, तुम फौरन जवाब देती थी, फिर भी साथ होंगे ना। देखो जिंदगी ने दौलत का इम्तिहान नहीं लिया, साथ लिया था। और हम वही हार गए, न कोई तीसरा शख्स दरमियान आया, न मोहब्बत ने अपना रंग डाला। बस हालात तने सुर्द हो गए कि दो छह लोग एक साथ न रह सके। तुम्हारे जाने के बाद मैंने महसूस किया कि गम हमेशा रोने की सूरत में नहीं आता, कभी वो यूं आता है कि तुम किसी अच्छी खबर पर सबसे पहले उस शख्स को ढूंढते हो जो अब तुम्हारी जिंदगी में नहीं होता। कभी वो यूं आता है कि तुम अपनी पसंदीदा फिल्म देखते हुए अचानक सोचते हो, इस मंजर पर वो जरूर हंसती। और फिर पूरी फिल्म में धूरी लगने लगती है। अब महफिलों में बैठा भी अकेला लगता हूँ, हंसता हूँ पर अंदर से टूटा लगता हूँ। जिसने मोहब्बत को अपनी दुनिया समझ लिया हो,
वो बिछड़ने के बाद खुद से भी रूठा लगता है। कभी कभी मैं सोचता हूँ अगर हमें एक और मौका मिल जाता तो क्या हम बच जाते, क्या हम ज्यादा सब्र करते, ज्यादा स्नेह करे, कम जिद करते। फिर दिल आहिस्ता से कहता है शायद, और यही शायद मोहब्बत का सबसे भारी लफ्ज है। क्यों इसके अंदर हजार मुमकिन जिंदगियां दफन होती है। रात के आखिरी हिस्से में जब खिड़की से आने वाली हवा पर्दों को आहिस्ता आहिस्ता हिलाती है, मैं एक बात तस्लीम कर लेता हूँ, मैं तुम्हें भूलना नहीं चाहता। क्योंकि तुम्हें भूलने का मतलब ये मान लेना होगा कि तुम मेरी जिंदगी में आम सी बात थी और तुम आम नहीं थे। तुम वो शख्स थी जिसके साथ मैंने अपनी सबसे सच्ची हंसी हंसी थी, अपने सबसे बड़े खौफ बांटे थे और अपनी सबसे खामोश तुम्हारे जाने पे। हमारे रूहत पपसायत में तुम्हें न हंसती, मगर धोपी कभी मोई उन मेरी तकबीलन बंस किया। मगर मेरी सबसे खूबसूरत हकीकत जरूर है, आरादंत भी तजियार जिंदगी में झूमूंगा मेरा मिले तू उस पार। मैं जियाद कसरीरे बने हाथ तुम हर बार कहती थी इतनी कम तस्वीरें क्यों लेते हो, कल को यादें कहाँ से लोगे। और मैं हंस कर कहता था जो लोग दिल में रहते हैं उन्हीं गैलरी में महफूज करने की जरूरत नहीं पड़ के। मुझे क्या मालूम था कि दिल भी कभी कभी तफसीलात भूलने लगता है। आज मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि तुम्हारी आवाज याद कर सकूं। तुम हस्ती की सहती गुस्से के तुम्हारी भुने कैसे सुकरती थी तुम, मेरा नाम किस लजे में लेती थी। और हर बार मुझे खौफ महसूस होता है कहीं वक्त तुम्हारी याद का कोई रंग चरा ना ले। ये कैसा नुकसान था जो दिखाई ना दिया, ये कैसा बिछड़ना था जो सुनाई ना दिया। लोग कहते रहे सब ठीक हो जाएगा और दिल के अंदर कुछ
कभी ठीक न हवा, तुम्हें याद है तुम्हें बाजारों में बेमकसद घूमना पसंद था, हर दुकान के सामने रुक जाना, बगैर कुछ खरीदे कीमत पूछ लेना, और फिर हंस कर कहना एक दिन अमीर होकर वापस आएंगे, कहता हम मेरे नबी होए तो क्या हुआ, तुम फौरन जवाब देती थी फिर भी साथ होंगे ना। देखो जिंदगी ने दौलत का इम्तिहान नहीं लिया, साथ लिया था, और हम वही हार गए, न कोई तीसरा शख्स दरमियान आया, न मोहब्बत ने अपना रंग बदला, बस हालात तने सुर्द हो गए कि दो छह लोग एक साथ न रह सके। तुम्हारे जाने के बाद मैंने महसूस किया कि गम हमेशा रोने की सूरत में नहीं आता, कभी वो यूं आता है कि तुम किसी अच्छी खबर पर सबसे पहले उस शख्स को ढूंढते हो जो अब तुम्हारी जिंदगी में नहीं होता, कभी वो यूं आता है कि तुम अपनी पसंदीदा फिल्म देखते हुए अचानक सोचते हो इस मंजर पर वो जरूर हंसते, और फिर पूरी फिल्म में झूरी लगने लगती है। अब महफिलों में बैठा भी अकेला लगता हूँ, हंसता हूँ पर अंदर से टूटा लगता हूँ। जिसने मोहब्बत को अपनी दुनिया समझ लिया हो, वो बिछड़ने के बाद खुद से भी रूठा लगता है। कभी कभी मैं सोचता हूँ अगर हमें एक और मौका मिल जाता तो क्या हम बच जाते, क्या हम ज्यादा सब्र करते, ज्यादा स्नेह करे, कम जिद करते, फिर दिल आहिस्ता से कहता है शायद, और यही शायद मोहब्बत का सबसे भारी लफ्ज है। क्यों इसके अंदर हजार मुमकिन जिंदगियां दफन होती है, रात के आखिरी हिस्से में जब खिड़की से आने वाली हवा पर्दों को आहिस्ता आहिस्ता हिलाती है, मैं एक बात तस्लीम कर लेता हूँ, मैं तुम्हें भूलना नहीं चाहता। क्योंकि तुम्हें भूलने का मतलब ये मान लेना होगा कि तुम मेरी जिंदगी में आम सी बात थी और तुम आम नहीं थे, तुम वो शख्स थी जिसके साथ मैंने अपनी सबसे सच्ची हंसी हंसी थी, अपने सबसे बड़े खौफ बांटे थे और अपनी सबसे खामोश तुम्हारे जाने पे।
हमारे रूहत पपसायत में कुमेर न हो सकी मकर धोपीली कभी मोई उन मेरी तकबील ने बंस किया मगर मेरी सबसे खूबसूरत हकीकत जरूर नहीं आरादंत भी जियाद जिंदगी में झूमूंगा मेरा मिले तू उस पर मैं जियाद कसरीले बने हाथ तुम हर बार कहती थी इतनी कम तस्वीरें क्यों लेते हो कल को यादें कहाँ से लोगे और मैं हंस कर कहता था जो लोग दिल में रहते हैं उन्हीं गैलरी में महफूज करने की जरूरत नहीं पड़ के मुझे क्या मालूम था कि दिल भी कभी कभी तफसीलात भूलने लगता है आज मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि तुम्हारी आवाज याद कर सकूं तुम हस्ती की सहती गुस्से के तुम्हारी भुने कैसे करती थी तुम मेरा नाम किस लजे में लेती थी और हर बार मुझे खौफ महसूस होता है कहीं वक्त तुम्हारी याद का कोई रंग चरा ना ले ये कैसा नक्शा था जो दिखाई ना दिया ये कैसा बिछड़ना था जो सुनाई ना दिया लोग कहते रहे सब ठीक हो जाएगा और दिल के अंदर कुछ कभी ठीक ना हुआ तुम्हें याद है घूमना पसंद था हर दुकान के सामने रुक जाना बगैर कुछ खरीदे कीमत पूछ लेना और फिर हंस कर कहना एक दिन अमीर होकर वापस आएंगे तो क्या हुआ तुम फौरन जवाब देती थी फिर भी साथ होंगे ना देखो जिंदगी ने दौलत का इम्तिहान नहीं लिया साथ का लिया था और हम वही हार गए न कोई तीसरा शख्स दरमियान आया न मोहब्बत ने अपना रंग बदला बस हालात तने सुर्द हो गए के दो छह लोग एक साथ न रह सके तुम्हारे जाने के बाद मैंने महसूस किया
कि हम हमेशा रोने की सूरत में नहीं आता, कभी वो यूं आता है कि तुम किसी अच्छी खबर पर सबसे पहले उस शख्स को ढूंढते हो जो अब तुम्हारी जिंदगी में नहीं होता। कभी वो यूं आता है कि तुम अपनी पसंदीदा फिल्म देखते हुए अचानक सोचते हो इस मंजर पर वो जरूर हंसती, और फिर पूरी फिल्म में धूरी लगने लगती है। अब महफिलों में बैठा भी अकेला लगता हूँ, हंसता हूँ पर अंदर से टूटा लगता हूँ। जिसने मोहब्बत को अपनी दुनिया समझ लिया हो, वो बिछड़ने के बाद खुद से भी रूठा लगता है। कभी कभी मैं सोचता हूँ अगर हमें एक और मौका मिल जाता तो क्या हम बच जाते, क्या हम ज्यादा सब्र करते, ज्यादा स्नेह कम जिद करते। फिर दिल आहिस्ता से कहता है शायद, और यही शायद मोहब्बत का सबसे भारी लफ्ज है। क्यों कि इसके अंदर हजार मुमकिन जिंदगियां दफन होती हैं। रात के आखिरी हिस्से में जब खिड़की से आने वाली हवा पर्दों को आहिस्ता आहिस्ता हिलाती है, मैं एक बात तस्लीम कर लेता हूँ, मैं तुम्हें भूलना नहीं चाहता। क्योंकि तुम्हें भूलने का मतलब ये मान लेना होगा कि तुम मेरी जिंदगी में आम सी बात थी और तुम आम नहीं थे। तुम वो शख्स थी जिसके साथ मैंने अपनी सबसे सच्ची हंसी हंसी थी, अपने सबसे बड़े खौफ बांटे थे और अपनी सबसे खामोश तुम्हारे जाने पे। हमारे रूहत पपसायत में तुम्हें न हंसती, मकर धोपीली कभी मोई उन मेरी तकबीलन बंस किया, मगर मेरी सबसे खूबसूरत हकीकत जरूर है। आरादंत भी जियाद जिंदगी में झूमूंगा मेरा मैं तू उस पार। मैं जियाद कसरीरे बने हाथ तुम हर बार कहती थी इतनी कम तस्वीरें क्यों लेते हो, कल को यादें कहाँ से लोगे। और मैं हंस कर कहता था जो लोग दिल में रहते हैं उन्हीं गैलरी में महफूज करने की जरूरत नहीं पड़ के। मुझे क्या मालूम था कि दिल भी कभी कभी तफसीलात भूलने लगे।
लगता है। आज मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि तुम्हारी आवाज याद कर सकूं। तुम हस्ती की सहती गुस्से के तुम्हारी भुनाए कैसे सुकरती थी तुम, मेरा नाम किस लजे में लेती थी। और हर बार मुझे खौफ महसूस होता है, कहीं वक्त तुम्हारी याद का कोई रंग चरा ना ले। ये कैसा नुकसान था जो दिखाई ना दिया, ये कैसा बिछड़ना था जो सुनाई ना दिया। लोग कहते रहे सब ठीक हो जाएगा, और दिल के अंदर कुछ कभी ठीक न हुआ। तुम्हें याद है बाजारों में बेमकसद घूमना पसंद था, हर दुकान के सामने रुक जाना, बगैर कुछ खरीदे कीमत पूछ लेना, और फिर हंस कर कहना एक दिन अमीर होकर वापस आएंगे। तो क्या हुआ, तुम फौरन जवाब देती थी, फिर भी साथ होंगे ना। देखो जिंदगी ने दौलत का इम्तिहान नहीं लिया, साथ लिया था। और हम वही हार गए, न कोई तीसरा शख्स दरमियान आया, न मोहब्बत ने अपना रंग बदला। बस हालात तने सुर्द हो गए कि दो छह लोग एक साथ न रह सके। तुम्हारे जाने के बाद मैंने महसूस किया कि हम हमेशा रोने की सूरत में नहीं आता, कभी वो यूं आता है कि तुम किसी अच्छी खबर पर सबसे पहले उस शख्स को ढूंढते हो जो अब तुम्हारी जिंदगी में नहीं होता। कभी वो यूं आता है कि तुम अपनी पसंदीदा फिल्म देखते हुए अचानक सोचते हो इस मंजर पर वो जरूर हंसती, और फिर पूरी फिल्म में झूरी लगने लगती है। अब महफिलों में बैठा भी अकेला लगता हूँ, हंसता हूँ पर अंदर से टूटा लगता हूँ। जिसने मोहब्बत को अपनी दुनिया समझ लिया हो, वो बिछड़ने के बाद खुद से भी रूठा लगता है। कभी कभी मैं सोचता हूँ अगर हमें और मौका मिल जाता तो क्या हम बच जाते, क्या हम ज्यादा सब्र करते, ज्यादा स्नेह कम जिद करते। फिर दिल आहिस्ता से कहता है शायद, और यही शायद मोहब्बत का सबसे भारी लफ्ज है। क्यों कसके
हजार मुमकिन जिंदगियां दफन होती है। रात के आखिरी हिस्से में जब खिड़की से आने वाली हवा पर्दों को आहिस्ता आहिस्ता हिलाती है, मैं एक बात तस्लीम कर लेता हूँ, मैं तुम्हें भूलना नहीं चाहता। क्योंकि तुम्हें भूलने का मतलब ये मान लेना होगा कि तुम मेरी जिंदगी में आम सी बात थी और तुम आम नहीं थे। तुम वो शख्स थी जिसके साथ मैंने अपनी सबसे सच्ची हंसी हंसी थी, अपने सबसे बड़े खौफ बांटे थे और अपनी सबसे खामोश तुम्हारे जाने पे। हमारे रूहत पपसायत मकमरना हंसती मकर धोपी कभी मोई मेरी तकबीलन बंस किया, मगर मेरी सबसे खूबसूरत हकीकत जरूर है। आरादंत भी जियाड़ जिंदगी में झूमूंगा मेरा मैं तू उस पार। मैं जियाद कसरीले बने हाथ। तुम हर बार कहती थी इतनी कम तस्वीरें क्यों लेते हो, कल को यादें कहाँ से लोगे। और मैं हंस कर कहता था जो लोग दिल में रहते हैं उन्हीं गैलरी में महफूज करने की जरूरत नहीं पड़ के। मुझे क्या मालूम था कि दिल भी कभी कभी तफसीलात भूलने लगता है। आज मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि तुम्हारी आवाज याद कर सकूं। तुम हस्ती की सहती गुस्से के तुम्हारी भुने कैसे सुकरती थी तुम, मेरा नाम किस लजे में लेती थी। और हर बार मुझे खौफ महसूस होता है कहीं वक्त तुम्हारी याद का कोई रंग चरा ना ले। ये कैसा नक्शा था जो दिखाई ना दिया, ये कैसा बिछड़ना था जो सुनाई ना दिया। लोग कहते रहे सब ठीक हो जाएगा और दिल के अंदर कुछ कभी ठीक न हुआ। तुम्हें याद है घूमना पसंद था, हर दुकान के सामने रुक जाना बगैर कुछ खरीदे कीमत पूछ लेना और फिर हंस कर कहना एक दिन अमीर होकर वापस आएंगे।
कभी साथ होंगे ना। देखो जिंदगी ने दौलत का इम्तिहान नहीं लिया, साथ का लिया था और हम वही हार गए। न कोई तीसरा शख्स दरमियान आया, न मोहब्बत ने अपना रंग डला। बस हालात तने सुर्द हो गए कि दो छह लोग एक साथ न रह सके। तुम्हारे जाने के बाद मैंने महसूस किया कि गम हमेशा रोने की सूरत में नहीं आता। कभी वो यूं आता है कि तुम किसी अच्छी खबर पर सबसे पहले उस शख्स को ढूंढते हो जो अब तुम्हारी जिंदगी में नहीं होता। कभी वो यूं आता है कि तुम अपनी पसंदीदा फिल्म देखते हुए अचानक सोचते हो इस मंजर पर वो जरूर हंसते, और फिर पूरी फिल्म में झूरी लगने लगती है। अब महफिलों में बैठा भी अकेला लगता हूँ, हंसता हूँ पर अंदर से टूटा लगता हूँ। जिसने मोहब्बत को अपनी दुनिया समझ लिया हो, वो बिछड़ने के बाद खुद से भी रूठा लगता है। कभी कभी मैं सोचता हूँ अगर हमें एक और मौका मिल जाता तो क्या हम बच जाते, क्या हम ज्यादा सब्र करते, ज्यादा स्नेह करते, कम जिद करते। फिर दिल आहिस्ता से कहता है शायद, और यही शायद मोहब्बत का सबसे भारी लफ्ज है। क्यों इसके अंदर हजार मुमकिन जिंदगियां दफन होती है। रात के आखिरी हिस्से में जब खिड़की से आने वाली हवा पर्दों को आहिस्ता आहिस्ता हिलाती है, मैं एक बात तस्लीम कर लेता हूँ, मैं तुम्हें भूलना नहीं चाहता। क्योंकि तुम्हें भूलने का मतलब ये मान लेना होगा कि तुम मेरी जिंदगी में आम सी बात थी और तुम आम नहीं थे। तुम वो शख्स थी जिसके साथ मैंने अपनी सबसे सच्ची हंसी हंसी थी, अपने सबसे बड़े खौफ बांटे थे और अपनी सबसे खामोश तुम्हारे जागे थे। हमारे रूहत पपसाया तुम्हें तुम्हें न हो सकी, मगर धोपी कभी मोई उन मेरी तकबील ने बंस किया। मगर मेरी सबसे खूबसूरत हकीकत जरूर है, आरादंत भी जियाड़ जिंदगी में झूमूंगा मेरा मैं तू उस पार। मैं जियाद कसरीरे बने